दोस्तों मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल कोटा बर्ड्स बजीज ब्रीडिंग में। हाँ दोस्तों, ये मेरा एक बजीज फीमेल का चिक्स था जो आज मर गया है। इसकी डेथ हो गई है। इसकी डेथ का जो रीज़न है वो ये है कि दोस्तों मैं 2-3 दिन के लिए कोटा से बाहर चला गया था किसी काम से। तो इन बजीज पेरोट की जो चिक्स हैं इनकी मटकी को किसी ने साफ़ नहीं किया। और जो ये बजीज पेरोट बीट करते हैं वो सर्दी के कारण बहुत ठंडी हो जाती है और मटकी तो वैसे ही ठंडी रहती है, तो जिस कारण इस बच्चे को सर्दी लग गई। ये टोटल 4 चिक्स थे जिसमें से 3 तो थोड़े बड़े थे तो बाहर निकल कर वो आ गए। ये एक अकेला मटकी में बैठा हुआ था तो इसको सर्दी लग गई। तो दोस्तों बहुत से व्यूअर्स क्या करते हैं कि वो बजीज पेरोट की मटकी को टाइम टाइम पर साफ़ नहीं करते हैं, जिसके कारण बच्चों को सर्दी लग जाती है। और उनके जो इन बजीज पेरोट के जो पैर होते हैं दोस्तों, यहाँ ये देखिए, तो इनों पर क्या होता है कि बीट जम जाती है। तो दोस्तों आप इनको टाइम टाइम पर साफ़ करते रहें बजीज पेरोट के पैरों को भी। और दोस्तों जब इनकी जो पेरेंट्स होते हैं इनको फीड कराते हैं, जो नर और मादा इनको फीड कराते हैं, तो कभी कभी क्या होता है इनकी चोंच पर भी बीट जम जाती है, जिस कारण इनका मुंह बंद हो जाता है। और एकदम से ही बहुत से व्यूवर्स देखते हैं कि हमारे जो चिक्स हैं उनकी डेथ हो गई और फिर कमेंट करके पूछते हैं कि हमारे चिक्स की डेथ क्यों हुई। तो दोस्तों आप इनका थोड़ा ध्यान रखें। और दोस्तों जब भी आप इनकी मटकी को साफ़ करें तो उसको ऐसे ही ना छोड़ दें, उसके अंदर क्या तो लकड़ी का बुरादा डालें या फिर जो भैंस भूसा चढ़ती है ना दोस्तों, मैं एक और बार बताता हूँ, जो भैंस भूसा चढ़ती है वो आप लाकर मटकी में डाल दें और उसमें थोड़ा सा लकड़ी का बुरादा भी मिला दें। तो दोस्तों जिससे क्या है कि मटकी में जो ठंडाहट रहती है, जो सर्दी बनी हुई रहती है जिससे मटकी ठंडी रहती है, तो वो दोस्तों मटकी इतनी ठंडी नहीं रहेगी और आपके जो बजीज पेरोट हैं वो सेफ़ रहेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।